हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे गाइस। और थंबनेल ही देख के हमारी वीडियो पे आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, दोबारा से स्वागत है, दिल से स्वागत है गाइस। आपको पता है किस टॉपिक पे वीडियो होने वाली है, तो चलिए देर ना करते हुए गाइस हम बढ़ते हैं। यहाँ हम आ चुके हैं। अब यहाँ से हम ना बैकग्राउंड वॉलपेपर ले लेते हैं गाइस, आप चाहें जैसा ले लें। तो चलिए हम वाइट ले लेते हैं गाइस, ठीक है, ये हमारा हो गया है। हम यहाँ अपने लेते हैं वीडियो, जो आपने अपनी वीडियो शूट करके रखी हुई है वो आप गैलरी से ले लें। तो चलिए मैंने अपनी वीडियो शूट करके रखी हुई है, वो हम गैलरी से ले लेते हैं। और यहाँ पे हमारी वीडियो आ चुकी है गाइस, तो हम पहले इसके लिए क्रॉप कर देते हैं। अच्छे से आप क्रॉप कर दें अच्छे से। तो ये हमारी वीडियो क्रॉप हो चुकी है। स्क्रीन करते हैं थोड़ा जूम, जो कि अच्छे से दिखेगा। ये हमारा हो चुका है। और गाइस यहाँ पे हम लगाते हैं ग्रीन स्क्रीन की। ग्रीन स्क्रीन हम कैसे यूज करते हैं, जो हंसने वाले साउंड आते हैं, जो सब्सक्राइब बटन आता है गाइस, तो उसके लिए हम कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पे मेरा स्क्रीन नहीं दिखाने फुल वीडियो बनाते हूँ तो उसमें तो चल जाता है उसे, ठीक है। लेकिन हम तो खाली स्क्रीन का हमारा काम करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे गाइस, तो यहाँ पे हमने कुछ इफेक्ट्स डाउनलोड किए हुए हैं, तो उन्हें हम लेते हैं। तो देखते हैं गाइस, और मीडिया में चलते हैं। और अपने मीडिया में जाने के बाद यहाँ पे हम गैलरी में चलते हैं। तो ये कुछ हमने डाउनलोड रखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो रियल वीडियो हम एडिट करते हैं तो उसे पहले सुन के देखते हैं। आप जानते हैं न्यू यूट्यूबर हैं, सीखना चाह रहे हैं, बहुत अच्छा है, आप इसी तरीके से पूरा प्रोसेस करें। तो यहाँ पे पहले सुन के देखते हैं। तो जहाँ पे हम बोलेंगे कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वहीं पे हम किस तरीके से इसे यूज करते हैं। तो हम चाहते हैं कि इसकी थोड़ी हम वॉइस चेंज कर दें, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसी वीडियो पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे थोड़ी स्पीड भी इसकी बढ़ा देते हैं गाइस। यहाँ स्पीड पे क्लिक करेंगे तो वॉइस अपने आप चेंज हो जाएगी। और वॉइस चेंजर भी आता है, जौन सी चाहें वो ले लें। तो यहाँ हमने सेकंड पॉइंट पे रखी है, हमारी वॉइस खुद चेंज हो चुकी है। हेलो गाइस, वेलकम टू माय, खुद चेंज हो चुकी है। और आप चाहें तो इसी वीडियो पे आप अलग से वॉइस चेंज करनी चाहें तो इसी वीडियो पे क्लिक करके, और यहाँ सबसे नीचे आता है वॉइस चेंजर, ये वाला, इस पर आप चाहें जैसी वॉइस आप एक एक करके, हेलो गाइस, ऐसे आप एक एक क्लिक करके देख लें। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल, आप देख तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब। तो गाइस इसके लिए हमें क्या करना होगा, और जो हमारी वॉइस है ना, थोड़ी उसे देखते हैं, थोड़ी क्लियर नहीं आ रही है, ठीक है। तो हम इसे थोड़ी और क्लियर करते हैं, देखते हैं एक बार सुन के थोड़ी। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। अच्छे से पूरी क्लियरिटी नहीं है हमारी वॉइस में। तो हम क्या करते हैं गाइस, वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं, और क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम चलते हैं रिवर्ब पे। तो हम इस रिवर्ब पे क्लिक करते हैं, और यहाँ से आप जौन सी आपको पसंद आए वो आप यहाँ से देख लें। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। ये बाथरूम की वॉइस यहाँ पे है, मतलब थोड़ी गूंजती है, ठीक है। और इको आप दे सकते हैं, और डिले सारे दे सकते हैं, लेकिन मुझे सबसे बेस्ट लगता है स्टूडियो। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और हमारी वीडियो तो आप देख सकते हैं कितनी क्लियर और तेज़ आवाज़ हमारी हो चुकी है, यहाँ पे वॉइस अच्छी हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ से हमारा हो गया वॉइस चेंज करने का प्रोसेस कंप्लीट। और यहाँ पे अब हम लगाते हैं अपनी ग्रीन स्क्रीन का सब्सक्राइब बटन, वो किस तरीके से लगाते हैं, ठीक है। तो ये हम गैलरी से पहले ही ले आए हैं गाइस, सब्सक्राइब बटन। जहाँ हम सब्सक्राइब बोलेंगे वहीं पे हम सब्सक्राइब बटन यूज करेंगे, ग्रीन स्क्रीन का यूज करेंगे, ठीक है। चलिए सुनते हैं इसे। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पे आया है गाइस सब्सक्राइब। तो हम क्या करते हैं गाइस, ये जो हमारी ये है ना ग्रीन स्क्रीन, इसके लिए हम यहाँ थोड़ा बैक करते हैं यहाँ से, ठीक है। और बैक करने के बाद जो हम इसी पे क्लिक करते हैं ग्रीन स्क्रीन पे, इसके लिए हम थोड़ा पहले इसे क्रॉप करते हैं थोड़ा, तो इससे इसकी लंबाई बढ़ जाएगी। इस तरीके से पहले देख लेते हैं प्ले करके, है ना, पहले प्ले करके देख लेते हैं कि कितने उसमें आएगी ये, और क्रॉप करके थोड़ा वो कर देते हैं। तो इसे पहले प्ले करके देख लेते हैं गाइस। तो और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर, ये इतने बीच में है गाइस, जरूर प्रेस कर दें जिससे कि आपको, ठीक है। ये थोड़ी अभी अच्छी नहीं बनी है, ठीक है, रियल शब्दों पे नहीं आया है। अभी लगाते हैं इसे रियल शब्दों पे, फिर से एक बार सुनते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें जिससे कि आपको, ठीक है। तो थोड़ा इसे और थोड़ा सा बैक नेक्स्ट करते हैं। ये हमारा कंप्लीट सही आ चुका है। अब हम चाहते हैं इसे किस तरीके से हम इसे फिट करेंगे गाइस, ठीक है, फिक्स किस तरीके से करेंगे। तो इसी पे हमने ग्रीन स्क्रीन पे करा है क्लिक, और यहाँ क्लिक करने के बाद गाइस आते हैं क्रॉप पे,
और इसे थोड़ा क्रॉप करते हैं इस तरीके से। इसके लिए हम कर देते हैं क्रॉप। ये हमारा हो चुका है। इसके लिए कहाँ बिठाते हैं, चाहे आप यहाँ रखें गाइस, चाहे आप यहाँ रखें, कहीं भी रख दें, ठीक है। तो हम इसे लगा देते हैं यहाँ पे। और अब देखते हैं थोड़ी प्ले करके गाइस। हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियो मिलती रहे। तो ये हमारा प्रोसेस इतना कंप्लीट हो चुका है गाइस। अब इसके हम करते हैं जो ग्रीन स्क्रीन है ना, ये वाली गायब। हमारे पास मैसेज भी आए थे। तो गाइस हम ग्रीन स्क्रीन किस तरीके से गायब करते हैं, इसे रिमूव करते हैं। तो हमने इसी ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो पे हमने कराया क्लिक। अब हम चलते हैं क्रोमा की ऑप्शन, हमारा कहीं दिखाई पड़ता है, ये रहा हमारा क्रोमा की, ठीक है, ये हमारा क्रोमा की। अब इसके लिए हम करते हैं गाइस इनेबल। ये आप देख सकते हैं हमारे यहाँ से इसका ग्रीन स्क्रीन बिल्कुल जा चुका है, ठीक है। तो इसे हम एक बार देख लेते हैं किस तरीके से आएगा। और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारी, आप देख सकते हैं हमारे कोई ग्रीन स्क्रीन नहीं आ रही है यहाँ पे, ओके। तो गाइस बहुत मेहनत लगता है। अगर वीडियो हमारी थोड़ी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अब हम बात करते हैं कि जो हमारा हंसने वाला साउंड होता है ना, उसे हम किस तरीके से यूज करते हैं। तो उसके लिए गाइस चलते हैं हमारे उसमें हमने डाउनलोड किए हुए हैं, ठीक है। तो उसे हम ले लेते हैं गाइस। तो गाइस ये हम अपने स्क्रीन पे ले आए हैं हंसने वाले साउंड। तो इसे हम कैसे यूज करते हैं कि पहले हम ये देख लेते हैं। तो क्या करते हैं, अभी आप ऐसे सुनेंगे तो अच्छे से सुनाई नहीं देंगे, तो हम अपनी वाली वीडियो की हम अभी आवाज़ कम कर देते हैं, वॉइस कम कर देते हैं। इसे पहले देखते हैं, ठीक है। कुछ क्लियरिटी सुनाई नहीं दे रहा है तो क्या करते हैं, अपनी वाली वीडियो पे हम करते हैं क्लिक। और यहाँ पे मिक्सर जो है साउंड का आइकन दिखाई दे रहा है, इसके लिए हम बिल्कुल 0 कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब सिर्फ हंसने वाला साउंड जो हमने इफेक्ट्स लिया है इसमें लगाने के लिए वही सुनाई देगा। चलिए प्ले कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको जो भी पसंद हो उसे वही आप क्लिक कर करके देख लें गाइस। तो इसके लिए चलिए ये हमें अच्छा नहीं लगा, तो इसके लिए हम इधर से लेफ्ट साइड से कट कर देते हैं। अब दूसरा प्ले करके देख लेते हैं। मान लीजिए ये वाला मुझे अच्छा लगा है, ठीक है, ये वाला मुझे अच्छा लगा है, तो हमने इतना ही हमने ले लिया है। तो लेफ्ट का हमें अच्छा नहीं लगा था, वो हमने कट कर दिया है। यहाँ से हम राइट साइड का कट कर देते हैं, कट, ठीक है। ये हमारा हो गया है। हम क्या करते हैं, इसी हंसने वाले साउंड पर हम यहाँ क्लिक करके उसे हम कर देते हैं क्रॉप। यहाँ हम कर देते हैं क्रॉप गाइस, बिल्कुल आप क्रॉप कर दें, इसके लिए बिल्कुल बंद कर दें इसके, ठीक है। ये हमारा यहाँ पे आ चुका है गाइस, बिल्कुल बंद हो चुका है, बिल्कुल हटा दें इसके लिए। आप देख सकते हैं गाइस बिल्कुल पता नहीं लग रहा है, ठीक है। और ये साउंड क्या करते हैं कि जहाँ हमें ज़रूरत होता है इसी तरीके से हम फिक्स कर देते हैं। तो यहाँ आपका कोई भी नो कॉपीराइट वगैरह कुछ नहीं आएगा, नहीं आपका कुछ दिखेगा, ठीक है। मान लीजिए आपका कॉमेडी का है, तो कॉमेडी का आपने जहाँ इफेक्ट से हंसने वाला या जो भी आपको चाहिए वो इसी तरीके से अपनी वीडियो के बैकग्राउंड में छिपा दें और इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आएगा, ठीक है। तो इसमें कोई भी पहचान नहीं रह गई है कि ये कहाँ से लिया है, क्या कोई इसमें कोई तिकड़मबाजी वाला नहीं रहा गाइस। तो हम यहाँ पे जैसे मैंने बताया है, हालांकि यह मुझे हंसने वाला साउंड चाहिए था नहीं, सिर्फ बताया है कि इसे किस तरीके से हम इफेक्ट्स यूज़ करते हैं। तो अब हम कर देते हैं अपनी वीडियो पे क्लिक और इसका हम साउंड बढ़ा लेते हैं गाइस, ठीक है। ये मेरा साउंड आ चुका है, तो इसके लिए अब हम कर देते हैं क्लिक और ये इस तरीके से आएगा। हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। और हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे कि मेन चीज़ गाइस आपको सब्सक्राइब बटन ग्रीन स्क्रीन किस तरीके से रिमूव करना है, ठीक है, क्रोमा की तो मदद से। और आपको इफेक्ट्स कैसे यूज करना होता है बैकग्राउंड, वो तो वीडियो में मिलते हैं ना हंसने वाले, मतलब जो भी इस तरीके के इफेक्ट्स हैं। तो आप इसके लिए क्रॉप करके किस तरीके से आप अपने बैकग्राउंड में छिपा सकते हैं, सिर्फ इसके साउंड आपको दिखाई देगा। तरीके से आप यूज करें और मस्ती से अपनी वीडियो बनाएं। और ये वीडियो कंप्लीट होने के बाद गाइस यहाँ से आप सेव कर दें और इसे आप यूज कर सकते हैं। तो हमारी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर हमारी वीडियो गाइस पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। प्लीज़ बहुत मेहनत लगती है गाइस, वीडियो देख तो लेते हैं लेकिन वीडियो लाइक भी नहीं करते हैं, चैनल सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं गाइस। बस हम तो आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, ज़बरदस्ती नहीं कर सकते गाइस। प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, जो कि हर वीडियो आप तक पहुँचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग।